फेसबुक पर जितने भी लोग काम कर रहे हैं सभी के मन में एक चीज जरूर रहता होगा कि मेरे भी रील्स पे करोड़ों में व्यूज आए, बट ऐसा होता नहीं। जबकि देखा जाता है लोग मेहनत भी करते, तो भाई मेहनत से कुछ नहीं होगा, आपको स्मार्ट वर्क करना पड़े। स्मार्ट वर्क का मतलब ये नहीं है कि आप गधा मजदूरी की, यानी आप बस काम करते जाइए, ऐसा कुछ भी नहीं। स्मार्ट तरीका यह होता है कि आप देखिए वर्तमान समय में लोग देखना क्या चाहते, ट्रेंडिंग टॉपिक्स को पकड़िए। जरूरी नहीं है कि आपका कंटेंट केवल एक ही तरीके का हो, आप मिक्सअप कीजिए, नई नई चीजें ट्राई कीजिए, देखिए ग्रोथ 110% दिखेगा।